हेलो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं बूमरैंग पेन। उसके लिए हमें चाहिए हुआ एक पेपर। उसको हमें ऐसे फोल्ड करना होगा बराबर। उसके बाद हमें इसको खोलना है और जो ये लाइन पे जैसे सिंपल एरोप्लेन बनाते हैं वैसे करो। वैसे सिंपल एरोप्लेन बनाने का उसके बाद ऐसे होने के बाद हमें ऐसे फोल्ड कर देना है। उसके बाद इस कॉर्नर को लेकर उसी लाइन पर रखेंगे। आपने मेरे पहले वाली वीडियो में जरूर देखा होगा कि मैंने एक एरोप्लेन बनाया था। उसके बाद हमें ऐसे करना है, इसके ऊपर ये करके इसको हमें फोल्ड करना है। उसके बाद आप अगर ऐसे करना है और ऐसे करना है। अगर आपको और बेहतर बनाना है तो उसको ऐसे खोल दो, दूसरी साइड से भी। उसके बाद खोलोगे तो आपका बूमरैंग तैयार। इस वीडियो को बनाने में मुझे बहुत मेहनत लगी, पर आपको लाइक और सब्सक्राइब करने में आपको 1 सेकंड लगेगा। आपके पास टाइम है 5 सेकंड का। 1 2 3 4 5।